इतने आप हो कहाँ से? राजस्थान। पानी की बोतल लेके आना पड़ेगा तुम्हें इम्प्रेस करने के लिए। है मेरे पास, ले। नहीं सही में कुछ है क्या इशू, पानी वानी का प्रॉब्लम है क्या तुमको उधर पे? मुझे लगता बिल्कुल है भी पानी नहीं है। कहाँ से? तुम कहाँ के हो पहले? मैं मुंबई में रहता हूँ अभी। ये तुम लोग तो अभी स्विमिंग करके जाते होगे ना? एटलीस्ट हमको पानी की बोतल तो नहीं दिखानी पड़ती।